एक गरीब लकड़हारा जंगल में लकड़ी काट रहा होता है। भी दो अमीर आदमी उसका मजाक उड़ाते हैं और वह उदास होकर रोने लगता है। तभी एक तोता उसे एक हीरा लाकर देता है। लकड़हारा उस हीरे को जमीन में गाड़ देता है। अगले दिन वहां से एक जादुई पेड़ उगता है और उसमें हजारों चॉकलेट लटक जाती हैं। लकड़हारा उन्हें गाड़ी में भरकर शहर ले जाकर बेच देता है और अमीर हो जाता है। लेकिन एक दिन लकड़हारा बीमार होकर मर जाता है। बेचारा तोता उसके पास बैठकर आंसू बहाने लगता है। पर किसी ने लाइक सब्सक्राइब